Ramesh Thorat was born in Pune in 1964. His passion towards art led him to Kalasagar Kala Mahavidyala to complete his diploma in drawing and painting. He prefers to work with oil paints and creates his own brushes to give the desired textural effect and enhancement to his paintings. He chooses not to title his works, limiting the perception of the viewer. Ramesh's color palette is rich yet muted down to low-key to give the works the intense feel of depth, dimension and expression, speaking of the spiritual symbolism that the artist wants to convey through his semi-abstract works. The choice of oil as medium seems to be very apt for the kind of work that Ramesh reflects upon. The versatile medium gives the artist every possibility to play with the technical and creative qualities of expression. His works are contemporary, yet reminds one of traditional spiritual roots. The rising of the Kundalini, the chakras, the energy exchange between forms, connecting to the other dimensional beings, chaos and peace rising up to reach the eternal mystery, merging with the universe of bliss as portrayed brilliantly by Ramesh. Observing his works, the viewer is able to see the diverse forms and expressions, be it in the line or in the texture, which explores the deeper aspects of the intended message to be introspected upon. The skeletal forms expresses the nature of eternity of all life, and the infinite cycles of birth and death is conveyed through the circles bound by the rectangular forms, which could mean that we are bound by the law of karma. The search of man to attain divinity is eternal, and so is life. The light and dark play of the work enhances the vibration and auric energy of the painting on the whole. Verbalizing his work, Ramesh says, "It is more important to read a painting, rather than merely see it. In my paintings, I have depicted the deeply rooted symbols and techniques of spirituality, which is very powerful and hidden, and the silent mood of texture and the form space. The qualities gained from the elemental lines can be related to various moods, and thus the painting speaks to those who are good observers, taking them to the inner space." हेलो फ्रेंड्स, मैं रमेश थोरात आर्टिस्ट हूँ, पुणे से हूँ। मेरा आर्ट का जो जर्नी है वो जैसे पुणे से स्टार्ट किया था, बाद में मैं एज एन असिस्टेंट डायरेक्टर बॉम्बे में सेट मेकर्स के साथ में 3 साल बॉम्बे में लैमिंगटन रोड पे काम भी किया है। बाद में कुछ टाइम नहीं मिलने के कारण मैंने फिर फ्रीलांस आर्टिस्ट करके मेरा काम स्टार्ट किया हुआ है। पहले तो जो स्टार्टिंग्स में थोड़ा रियलिस्टिक, उसके बाद में सेमी एब्स्ट्रैक्ट के तरफ मैंने कुछ फिगरेटिव में काम किया। फिगरेटिव काम करते करते फिर थोड़ा सा ऐसा लगा था मुझे एब्स्ट्रैक्ट ट्राई करना है, लेकिन वो एब्स्ट्रैक्ट स्टार्ट करने का मुझे जैसे आज आर्टिस्ट काम करे उस स्टाइल में नहीं चाहिए था। मुझे कुछ एक खास सब्जेक्ट लेके करना था। तो एक इंसिडेंट ऐसे हुआ था कि जो आपको जागरण गोंदल जो महाराष्ट्र में होता है प्रोग्राम पता रहेगा, तो उस प्रोग्राम में जो सिंबल्स बनाते हैं, तो वो सिंबल्स देख के मुझे थोड़ा सा इंस्पिरेशन हुआ था। तो वो सिंबल्स देखने के बाद में मैंने सिंबॉलिक पेंटिंग का डिसाइड किया, स्पिरिचुअल अध्यात्म को लेके ये सब्जेक्ट पे डिसाइड किया। तो अध्यात्म सब्जेक्ट जो है उसको मैंने चुना और मेरी पेंटिंग स्टार्ट की। वो करते समय एक एक सिंबल का जो मीनिंग है वो ढूंढने के लिए काफ़ी मैंने ट्रैवलिंग किया। हर एक मंदिर के शॉप में से कुछ बुक्स लाए, उसको पढ़ा। उसको देखते समय फिर ऐसा लगा कि थोड़ा सा इस पर पेंटिंग में इसको कैसे लेना है। तो पेंटिंग में ऑयल कलर में मैंने ये एब्स्ट्रैक्ट सीरीज मेरा स्पिरिचुअल वर्क स्टार्ट किया है। जैसे ये पूरा सिंबॉलिक है, और ये करते समय तुमको काफ़ी मतलब जो एक्सपीरियंस आता है वो आना स्टार्ट हुआ। जैसे आज लोगों को पता नहीं कि जो हम स्वास्तिक बनाते हैं उस स्वास्तिक में जो 4 डॉट्स डालते हैं साइड में, वो क्यों हम डालते हैं वो पता नहीं है। मंदिर में जो हम जाते समय जो बेल होती है घंटा, उसको क्यों बजाते हैं ये लोगों को पता नहीं है। जो इंडियन सिंबल्स हैं हमारे, ये काफ़ी एनर्जेटिक है। आप जैसे पेंटिंग में भी देखेंगे आपको एक एनर्जी फील होगा, लेकिन वो करते समय काफ़ी लोगों को पता नहीं चलता है कि ये क्या बनाया हुआ है। तो उस पेंटिंग में जैसे
बनाते समय जो सिंबल्स है काफ़ी लोगों को समझ में नहीं आता है, तो इसलिए मैं लोगों को बोलता हूँ कि पेंटिंग आपको देखना नहीं है, मेरा पेंटिंग आपको देखना नहीं है, वो पढ़ना है आपको। उस पढ़ने के बाद भी अगर आपको पेंटिंग नहीं समझता है तो आप मुझे पूछ सकते हो, जैसे कि हम ट्रायंगल्स निकालते हैं, वो ट्रायंगल का मीनिंग बहुत से लोगों को पता नहीं है, लेकिन ये ट्रायंगल जो होता है वो ट्रायंगल्स होता है पुरुष प्रकृति, पुरुष और प्रकृति। जैसे पुरुष मतलब शिवा, जो ट्रायंगल है शिवा का प्रतीक है, और उसका मिरर इमेज जो होता है वो शक्ति मतलब देवी, शिव और पार्वती, उसको इंडिकेटेड करते हैं। तो ऐसे बहुत सारे सिंबल्स है कि हमको पता नहीं है। तो जैसे ये स्टार्ट में मैंने इस सब्जेक्ट पे पेंटिंग स्टार्ट किए, जैसे अभी 15-20 साल से ये सब्जेक्ट पे काम कर रहा हूँ, पहले फिगरेटिव काम किया, तो काफ़ी लोगों को ये समझ में नहीं आता है। फिर लोग जो है अपने ढंग से उस पेंटिंग को क्रिटिसाइज करते हैं। काफ़ी आर्ट गैलरीज में दिल्ली बॉम्बे के गैलरी ने मुझे बताया कि रमेश ये कौन खरीदेगा, कौन कैसे सेल होगा, लेकिन मुझे उसका परवाह नहीं है। मेरा 4-5 बार 6 बार मेरा नेशनल सिलेक्शन हुआ है, नेशनल अवार्ड मुझे बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के अवार्ड्स है, स्टेट ऑफ महाराष्ट्र का अवार्ड्स है। तो मैं यही बोलना चाहता हूँ कि एक सब्जेक्ट लेके, जो एब्स्ट्रैक्ट आप कर रहे हो एक सब्जेक्ट लेके करो। आप कंफर्टेबल एक्रेलिक से हो या ऑयल से हो, ये आप देखो। आज एक्रेलिक में काम करना लोगों को बहुत इजी और एक दिन दो दिन में आपका पेंटिंग ख़त्म हो जाता है, लेकिन ऑयल मीडियम ऐसे नहीं है। ऑयल को आपको एक एक लेयर के बाद में आपको रुकना पड़ता है, एक टाइम देना पड़ता है, मतलब कितना सूखना चाहिए, कितना पेंटिंग गीला रहना चाहिए, ये आपके ऊपर है। आपका स्ट्रक्चर्स क्या होना चाहिए, उसमें आप कैसे कैनवास को ट्रीट करते हो, ये ट्रीटमेंट बहुत ज़रूरी है। और जैसे आजकल जैसे न्यू पास आउट लड़के जो पास आउट BFA MFA हो गया, जो वो काम कर रहे हैं, सेल का अमाउंट बता रहे, थोड़ा सा मुझे उससे भी उस पर भी मैं बात करूँगा कि आप स्टार्टिंग में प्राइस मत देखो। आप जिस एरिया में रहते हो उस एरिया से आपका सेलिंग स्टार्ट करो। आप जहाँ पर रहते हो, सोसाइटी में रहते हो, आजू बाजू के लोगों को मालूम होना चाहिए आप आर्टिस्ट हो। पहले प्राइस मत सोचो। काफ़ी हमारे जो मास्टर्स हो गए, जैसे हुसैन है, गाय तोंडे है, इन्होंने कभी प्राइस नहीं देखा था पेंटिंग का। हाँ, एक आपका बायोडाटा जब बनता है उसके बाद में आप आपका प्राइस जो गैलरी बोलती है, अटैचमेंट रहो कुछ अच्छे गैलरी से। पहले तो गैलरी जब तुम सर्च करोगे तो आप देखो कि आपके काम, आपका काम कौन से गैलरी के लिए सूटेबल है। पहला गैलरी का थोड़ा सा स्टडी करो, फिर आप उस गैलरी में जाओ। नहीं तो आप जाएंगे, हाँ गैलरी वाला बोलेगा ठीक है देखते हैं, तो ऐसे नहीं करना है। बस इतना ही मैं अपकमिंग आर्टिस्ट को बोलना चाहता हूँ, और मेरे काम के बारे में जो शब्द है मैं यहाँ पर रुका देता हूँ। थैंक यू।